Combating disease starts with understanding the root cause, addressing breathing issues, cough, and general weakness with homeopathy care. हेलो, नमस्ते सर। नमस्ते। कैसे हो अभी आप? अच्छे हैं। आपका नाम? मेरा नाम शिव शर्मा है। और पेशेंट का नाम? दौलत राम जी शर्मा। दौलत राम जी शर्मा। और मेरे आप? पापा हैं ये। हाँ जी। और अभी आप प्रॉपर कहाँ के हैं? प्रॉपर बड़गांव का हूँ मैं। अच्छा, बड़गांव के हैं। आपका मोबाइल नंबर? 9414220979। अच्छा, तो अभी क्या तकलीफ है आपके पापा को, मतलब क्या तकलीफ थी? पापा को 2-3 तकलीफ हो गई थी। फर्स्ट में मैं पारस हेल्थ में ले गया था, वहाँ सारी जांचें कराई। उसके बाद में यहाँ का सुना अलौकिक हॉस्पिटल का, तो यहाँ लेके आया। अच्छा, तो तकलीफ क्या है इनको? तकलीफ एक तो इनके 2 उंगली वर्क करने में थोड़ी दिक्कत आई थी। हाँ जी। खाना खाने में भी दिक्कत थी इनको। तो उसके लिए हमने यहाँ पे फिजियोथेरेपी करवाई। उससे इनको अच्छा हुआ है। इनकी वर्क भी करने लगी उंगली और ये खाना भी खा रहे हैं हाथ से। अच्छा। और थोड़ा इनको सांस की प्रॉब्लम हो गई थी। हाँ। खांसी थी, वो भी इनके ठीक हो गई है। 5-7 दिन लगे उसमें और अच्छी हो गई है। अच्छा, तो अभी जैसे पहले आपने जहाँ पे जिन डॉक्टर को पहले दिखाया था, तो उन्होंने इस ट्रीटमेंट के बारे में क्या बोला था? मतलब वहाँ पे कितने टाइम इलाज चला था इनका? वहाँ तो 5 दिन मैंने इनका वो जांचें करेगी सारी। हाँ। उनका कभी भी कुछ भी हो सकता है, एडमिट कराना पड़ेगा इनको। तो मैंने कहा ऐसे कभी कुछ भी हो सकता है, ऐसे कैसा हो सकता है? तो फिर यहाँ का पता आपको सांस किसने की दिया? प्रॉब्लम बताई थी उन्होंने, सांस की प्रॉब्लम बढ़ सकती है। फिर यहाँ का सुना तो मैंने इनको यहाँ पे लाया और एडमिट कराया। डॉक्टर साहब ने बोला 20-25 दिन एडमिट रखना पड़ेगा। हाँ। तो एडमिट रखे आज 21 दिन हो गए हमारे को। हाँ। तो इनके सांस की प्रॉब्लम तो लगभग 80% सही हो गई। अच्छा, ठीक है। तो अभी वहाँ पे जैसे आपने ट्रीटमेंट वगैरह का मतलब पूरा प्रॉपर डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन वगैरह लिया था, तो वहाँ पे फिर यहाँ का आपको किसने एड्रेस दिया? यहाँ का एड्रेस मेरे को राजस्थान वो है सर्जिकल वाले। अच्छा, उन्होंने यहाँ का पता दिया आपको? रमेश जी तलेसरा है, उन्होंने बोला एक बार वहाँ जाना, अच्छे डॉक्टर साहब है। तो मैं यहाँ पे आया। ठीक है, आप बताओ आपको कैसा, अभी सब ठीक लग रहा है अभी आपको? बिल्कुल सही हो। आप खुश हो यहाँ के ट्रीटमेंट वगैरह से? बिल्कुल। चलो, बहुत अच्छी बात है। सही है। तो अभी यहाँ के स्टाफ से सेटिस्फाइड हो आप, यहाँ के ट्रीटमेंट फैसिलिटीज वगैरह से? अच्छा है यहाँ का। और टाइम टू टाइम दवाई देने आते हैं और पूरा ध्यान रखते हैं पेशेंट का भी। यहाँ पे स्टाफ से कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा स्टाफ। बिल्कुल ठीक है। तो ये वीडियो हम हमारी वेबसाइट, यूट्यूब वगैरह सब जगह डालेंगे, तो इसमें आपकी परमिशन है? हाँ जी, डाल सकते हैं, क्योंकि अच्छा काम हो रहा है तो और आगे सबके लिए अच्छा होगा तो अच्छा ही है। बिल्कुल ठीक है। इनको एक और बीमारी हो गई, जिस बीमारी का नाम हमें पता चला MND। उसका डॉक्टरों ने बताया था कि इसका कोई इलाज नहीं। मतलब जब आपने पहले जहाँ पे इसका जांच कराई, हाँ, वहाँ पता चला इसका इलाज नहीं है। हाँ। गोलियां देके इसको थोड़ा रोक सकते हैं, लेकिन इसका प्रॉपर इलाज नहीं है। हाँ। फिर यहाँ का पता चला हमें, हाँ। MND का भी इलाज हो सकता है। तो हम आए यहाँ पे, इलाज करवाया। होम्योपैथी का इलाज अच्छा लगा और इनके जो प्रॉब्लम थी MND, उसमें रिकवर भी हुआ है। तो पहले ये क्या क्या नहीं कर पा रहे थे और अभी इनमें? पहले रोटी खाने में दिक्कत होती थी। शर्ट का बटन लगाते थे, थोड़ा टाइम लग जाता है, एकदम लगता नहीं था इनसे। हाँ। अब बटन भी लगा रहे हैं, रोटी भी खा रहे हैं। इनके इम्प्रूवमेंट है और सही है, इससे सेटिस्फाई है। तो अब आप खाना वाना? बहुत सही इलाज लगा। अब आप खाना वाना खा पा रहे हो प्रॉपर? खाना तो अब घर जा रहा हूँ, जो घर खाऊंगा। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल।